प्रोफिट जी के प्रार्थना करते ही इस बहन ने दुष्ट आत्माओं से पाया छुटकारा। आइए देखिए। क्यों नहीं जाना? अच्छा, कहाँ से आया? कहाँ से आया? कहाँ से आया? क्या जा... कौन है यहाँ पर? हैं? तेरे लागे नहीं, आग लग गई यार। ताड़ी बजाए। आप रो रहे थे? आपकी बेटी आपको खुदा ने दे दी। अभी इसको डर लग रहा है मेरे पास आकर? लग रहा है? कुछ हो रहा है? वो फेंक दिया आग में यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। यीशु, बड़ा ऊंची, यीशु और ऊंची, यीशु। हाथों से ताली बजाओ, मस्तिष्क के गीत गाओ।